हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज सुबह का मौसम बड़ा ही प्यारा है। बाहर बारिश हो रही है और मैं गर्मा गर्म चाय पी रहा हूँ। बारिश होने से मौसम थोड़ा ठंड सा हो गया है, इसलिए चाय का चुस्की में मज़ा है। चलिए अब आपको बाहर का नज़ारा दिखाते हैं कि बारिश से बाहर का कैसा सुहाना मौसम। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसको